નમસ્કાર ઉક્સિત, આપનું સ્વાગત કરું છું જીરો ઓવર કાર્યક્રમમાં. જીરો ઓવર કાર્યક્રમ એટલે કેવો કાર્યક્રમ કે જે કાર્યક્રમમાં રોજ બરોજ જુદા જુદા સબ્જેક્ટ જે ઘટના બનતી હોય છે, જે ઇસ્યુ થતા હોય છે તેના પરથી નક્કી કરવામાં આવતા હોય છે અને ત્યારબાદ રિલેટેડ સબ્જેક્ટને જુદા જુદા એક્સપર્ટ્સને બોલાવીને ડિબેટ કરવામાં આવતી હોય છે અને ચર્ચા કરવામાં આવતી હોય છે અને પ્રયત્ન એવો કરવામાં આવતો હોય છે કે સમગ્ર ચર્ચા દરમિયાન કઈ નિષ્કર્ષ સુધી પહોંચી શકીએ, જે ઘટના થઈ છે, જે ઇસ્યુ ઘટાયો છે તેના સમાધાન સુધી પહોંચી શકે, તેવો જ પ્રયત્ન જયારે આજે કરવા જઈ રહ્યા છે. ત્યારે આજના સબ્જેક્ટની જો હું વાત કરું તો આજનો સબ્જેક્ટ ત્રિપલ તલાક લેવામાં આવ્યો છે. કેન્દ્ર સરકારની દખલગીરી હોય કે સુપ્રીમ કોર્ટની હોય, પણ આ મુદ્દો અત્યારે એકદમ ચર્ચામાં છે અને ખાસ આ જ ટોપિક પર વધુ ઇનપુટ આપવા માટે સ્ટુડિયોમાં ઉપસ્થિત છે રૂઝાન ખંભાતા, કે જેઓ સામાજિક કાર્યકર્તા છે, સાથે જ ફાતિમા તનવીર, કે જેઓ જમાત ઇસ્લામી હિન્દ લેડીઝ વિંગના કોઓર્ડિનેટર છે, જે એનજીઓ છે, અને સાથે તેઓ મુસ્લિમ અગ્રણી છે. આપનું પણ સ્વાગત છે. ઉજાની, સૌથી પહેલો પ્રશ્ન હું આપને કહીશ, સૌથી મહત્વપૂર્ણ બે ત્રણ બાબતો હું કહી દઉં. પહેલા તો ત્રિપલ તલાકને માનવું કુરાને બીજી વાર લખવું સમાન છે, એક આ મુદ્દો ચર્ચામાં છે. મુસ્લિમોથી જબરજસ્તી પાપ કરાવવાનું આ કામ છે, ઇસ્લામને ખતમ કરવાની કગાર પર આવી ગયું છે, આવી એક રજૂઆત છે. કુરાનની કે ત્રિપલ તલાકની ત્રણ વાર ત્રિપલ તલાક કહી દે પછી પત્ની જૂના પતિ માટે હરામ થઈ જાય. પુરણબેન, શું લાગે છે આ ફેર છે? સૌથી પહેલા તો અત્યારે બહુ વર્ષોથી આપણે ત્યાં ત્રિપલ તલાકની વાતો થઈ રહી છે અને મને ખુશી છે કે બધી બહેનો જે કારણ કે એક પેટિશનો સાઈન થશે, એક લાખ દસ મિલિયન બહેનોએ સાઈન કરી છે, મુસ્લિમ બહેનોએ, કે આ ત્રિપલ તલાકની પ્રથા ખોટી છે. અને એકચ્યુઅલી આ ઇસ્લામની એકચ્યુઅલી આપણે કઈ કુરાન વાંચી નથી લખવી, આપણે ધર્મ ચેન્જ નથી કરવો, આપણે ધર્મને ડાયલ્યુટ નથી કરવો. કારણ કે આઈ એમ ઓલ્સો ફર્મ બિલીવર કે જે ધર્મ છે આપણે રિસ્પેક્ટ કરવાની છે, જે ધર્મ છે એ પ્રમાણે કામ કરવાનું છે. આઈ એમ અ ગોડ ફિયરિંગ પર્સન. પણ સાથે સાથે તમે ધર્મને તમારા એના માટે, તમારા ફાયદા માટે તમે ટ્વિસ્ટ કરી દો યા તમે એને મિસયુઝ કરો, એ આપણે અત્યારે ઝઘડો આપણો એનો છે. કારણ કે જેટલું મેં વાંચ્યું છે ને, જેટલું મને ખબર છે ને, જેટલું બીજી બહેનો કે છે, કારણ કે આખી મારી ડિસ્કવરી નથી, કે આજે જે પેલું શું કહેવાય ઇન્સ્ટન્ટ તલાક જે લોકોને કહે છે એ ઇન્સ્ટન્ટ તલાકની પ્રથા છે જ નહીં. પણ આ લોકોએ કારણ કે એમાં તો એક મેં વાંચ્યું છે કે તલાકે સુના ને તલાકે બીજા બે ટાઈપના તલાક આવે. તલાકે સુનામાં આપણે પછી આગળ ડિસ્કસ કરીશું, હશે ને કદાચ મેડમ વધારે બાઈ કરી શકશે. પણ આ લોકો શું કરે છે અત્યારે તલાકે બીજા એટલે પેલું જે SMS થી યા ટેલિફોન થી યા જે યુનિલેટરલ એટલે ખાલી પેલો જેન્ટ્સ કહી શકે તલાક ને, લેડીઝ ને એને એક્સેપ્ટ કરવું પડે અને લેડીઝ કહી ના શકે, અને જે એની સાથે અન્યાય થાય છે એની પાછળ આપણે અત્યારે ઝઘડો એ પોઈન્ટ નો છે. આપણે કોઈ કોઈના ધર્મને નષ્ટ નથી કરવો યા ભ્રષ્ટ નથી કરવો યા કોઈ પાછી કુરાન લખાવી નથી. શું માનવું છે બેન તમારું? એક ફોન કરું, ત્રિપલ તલાક, ત્રણ વાર તલાક બોલી દો અને એ વ્યક્તિ મારા માટે હરામ થઈ જાય, ઇટ ઇઝ નોટ ફાઇન. એક બાત મેં પહેલે કહી કે યે જો આપ કહે રહે હૈ કે તીન બાર ફોન પે તલાક, તો એસા નહીં હૈ કે સારી તલાક ફોન પે હી દી જા રહી હૈ, ફોન કા ભી ઇસ્તેમાલ હો રહા હૈ. ઓર ચૂંકિ લેટેસ્ટ ટેકનોલોજી કા વ્હાટ્સએપ હૈ, ફોન SMS હૈ, તમામ વો SMS કા કરતે હૈ, તો ઇસમે તો યે કે અગર કિસી ને, અગર વહી આદમી હૈ જિસને બોલા હૈ ઓર ઉસને બોલ દિયા તહકીક હો ચુકી તો વો માન લિયા જાતા. ત્રિપલ તલાક કા મામલા યે હૈ કે કુરાન મે જો તરીકા બતાયા હૈ કે એક બાર તલાક દે પાર્ટી કી હાલત મે દે, ફિર વો દોનો એક સાથ એક જગા રહે, એક દૂસરે સે મિલને કા મોકા દિયા જાય, ઓર વો ટાઈમ પીરિયડ જો ગુઝરે ઉસ બીચ મે વો પૂરા ઉનકો એસા એટમોસફિયર હો કે વો એક દૂસરે સે અપની ગલતીઓ પર વો કરકે મિલ સકતે હૈ, મિલને કા ટાઈમ દિયા, ફિર વો ટાઈમ બીત જાય તો દૂસરા દિયા જાય, ઓર ફિર ઉસકે બાદ તીસરા, વો પૂરે એક પ્રોસેસ હૈ. और पहले तो ये है कि समाधान की कोशिश की जाए, समझाया जाए, पूरा एक प्रोसेस है कुरान में जो बताया. लेकिन ये जो एक साथ तीन तलाक देते हैं, तो ये एक बात मैं बता दूं कि बंदूक की तीन गोलियां हैं, एक गोली से भी सामने वाले को हम मार सकते हैं, लेकिन अगर वो कोई ना समझी में तीनों का इस्तेमाल करता है तो जाहिर सी बात है कि वो पढ़ तो तीनों जाती है, लग तो तीनों गई और वो सेपरेशन तो हो ही गया, तीन एक साथ दे दी. ये उसकी कमकली है, उसकी ना समझी है कि उसने एक का इस्तेमाल करने या तीनों का कर लिया. लेकिन अगर हम ये कहें कि उसने तीन का क्यों किया, उसको एक ही करना चाहिए, तो उस पर ये नहीं मानी जाएगी. तो चूंकि उसको माना गया है शरीयत में, स्कूल ऑफ थॉट्स जो हमारे उसमें माना गया है इसको, तो हम इसको बदल नहीं सकते. जो ये तरीका है जो बहन ने अभी कहा कि बिल्कुल गलत है, और जो कुरान ने तरीका बताया उसको बताना चाहिए और उसी के मुताबिक उसका इस्तेमाल करना चाहिए. और अगर कोई समाज में ये तेजी से फैल रहा है और लोग अगर ऐसा कर रहे हैं तो ये गलत है. लेकिन मैं ये भी नहीं मानती कि ये यही एक बहुत बड़ा इशू है, और दूसरे धर्मों में भी ये हो रहा है, तलाक का मामला है, हमारे यहाँ बहुत कम रेशियो है. ऐसा मुस्लिम महिलाओं के लिए भी सारा मुद्दा ये उठाया जा रहा है,
तमाम ये माहौल पैदा किया जा रहा है, दस लाख नहीं होना चाहिए। उसके सामने जो दूसरी बहनों ने जो अपनी शरीयत कानून को बचाने के लिए और मुस्लिम पर्सनल लॉ के फेवर में जो उठी उससे ज्यादा है, वो सिग्नेचर उससे भी ज्यादा है कहीं। तो ये तो ठीक है, एक वो चला अभियान और उसपे जो महिलाएं जुड़ी और या जो उससे पीड़ित है उन्होंने इसमें सपोर्ट किया, लेकिन मैं ये मानती हूँ क्योंकि अनेक बार मुस्लिम महिलाओं बाहर आ रही हैं। बहन का बहन अपने रिक्शे ठीक है एंड मैं उसमें मना नहीं करूंगी, लेकिन उन्होंने वो दूसरी साइड शायद देखी नहीं है, वो या अनदेखा करना चाहती है, तो मैं उनको वो दिखाना चाहती हूँ कि जब आप बात करते हो कि किसी ने तीन बार तलाक बोल दिया या ये लॉ आपका जो क्या कहता आपका इस्लाम में कुरान में लिखा और आपको ये करना और आप बदल नहीं सकते हो, अगर आपने ये कहा बदल नहीं सकते तो मैं आज पूछना चाहती हूँ कि 21 कंट्रीज ऑफ द वर्ल्ड जिसमें पाकिस्तान आ जाता है, मोरक्को, ईरान, टूनिसिया, अल्जीरिया, ये सब आ जाते हैं और उन्होंने अपने अलग से क्या कहते हैं मुस्लिम फैमिली लॉ ऑर्डिनेंस लाया है पाकिस्तान ने, तो और मोरक्को फैमिली का काउंसिल है वहां पे मोरक्को में जिसमें ये कहते हैं कि आप लोग ये तलाक तलाक बोल के कोई तलाक नहीं होगा, जिस तरह कोर्ट और जुडिशरी की प्रोसीजर उस तरह करो और करो, डिवोर्स हो उसमें कोई गलती नहीं है भाई, डिवोर्स है ना तो होना है, लेकिन अगर जो बहन के साथ अन्याय होता है, और दूसरा आपको मुझे नहीं सिखाना चाहिए लेकिन आप ही के कुरान में जो आपकी मेहर की वो जो कॉन्ट्रैक्ट करते हो आप लोग शादी में आपका कॉन्ट्रैक्ट होता है जो मेहर देते हैं, जो मेन वुमेन को मेहर देते हैं कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, तो आप जब ये कॉन्ट्रैक्ट करते हो तो वो कॉन्ट्रैक्ट आप जब तोड़ते हो तो आप सिर्फ ये तलाक तलाक बोल के तोड़ते हो, जबकि ये सारे ये जो दूसरी कंट्रीज की मैंने बात की वहां पर बहुत क्लियर है और आपके कुरान में भी क्लियर है कि डिवोर्स देने से पहले उनके जो ड्यूज जो भी लॉजिकल ड्यूज जो वाइफ को देने चाहिए जो उनके हक है वो देने चाहिए वो देने पड़ते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली अभी प्रॉब्लम सिर्फ ये हो रही है क्यों ये बहने आप बोलते हो जो पीड़ित बहन है, तो ऑब्वियसली अगर आपकी 1 करोड़ की बस्ती एग्जाम्पल लू तो 10 लाख यदि 10% पीड़ित है तो बहनों ये कम नहीं है, आप ये समझोगे कि 1 करोड़ की पीड़ित होगी वो पॉसिबल भी नहीं है, तो अगर ये 10% 10 लाख या जो भी बहने पीड़ित है वो बोल रही है कि उनके साथ अन्याय हुआ है, तो अभी सिर्फ हम न्याय की बात कर रहे हैं, अभी सिर्फ हम ये बात कर रहे हैं कि हम कुरान चेंज नहीं कर रहे हैं, लेकिन अगर दूसरी 21 कंट्रीज में अगर इसका चेंज हो सकता है इसमें क्या चेंज ही कहते हैं इसमें रिफॉर्म आ सकते हैं तो और अकॉर्डिंग टू योर कुरान तो इंडिया में क्यों नहीं आ सकते। एग्जैक्टली फातिमा बेन, मुस्लिम महिला कोर्ट में जाए तो प्रॉब्लम शू है ना, खोटू शू जो सुप्रीम कोर्ट डिसीजन ले सकते हो? देखिए सुप्रीम कोर्ट को अपनी हद में रहना चाहिए, हमारा पर्सनल लॉ है इसमें आने अगर कोर्ट में लाना है तो फिर जो बाबरी मस्जिद का मुद्दा है उसको आप कह रहे हैं कि बैठकर आपस में समाधान कर लो, जो वाकई कोर्ट का मामला है और उस लैंड का मामला है कोर्ट की का ही मैटर है ये, और उसको आप कह रहे हैं बातचीत से हल कर लो, और ये जो पर्सनल निजी खानगी मामला है हमारे घरेलू चीज है उसको कोर्ट में लाने की क्या जरूरत, सुप्रीम कोर्ट को इसमें बीच में आने की क्या जरूरत, ये घरेलू चीज है तो मैडम घर में सुलटाइए, क्यों कोर्ट में जाते क्यों पीआईएल कोर्ट में हो रही है, सिंपल एज दैट है ना, तो फिर ऑब्वियसली जब पीआईएल को जवाब देना ही पड़ेगा, अगर बाबरी मस्जिद में भी फिर बाबरी मस्जिद में भी नहीं, लेट मी क्लैरिफाई, महिलाएं हैं उनको टोटली मालूम ही नहीं है इस्लाम का, नॉलेज नहीं है वो टोटल पूरी तौर पर है ही नहीं इस्लाम के अंदर, और मैं उनको मानती नहीं ये सारी चीजें, मैडम 10 लाख बहने नहीं है जो आपका नहीं मानेगी नहीं है, जो आपका मानेगी वो सही है, नहीं तो आप ही बता दो पास भी हम खड़े हैं। अच्छा और जो आपने 21 कंट्रीज की बात बताई वो 21 है भी नहीं, और हम किसी भी कंट्री को अपना आइडिया नहीं मानते, हम कुरान और हदीस को अपना मानते, तो वो यानी वो मुल्क की बात उनके लिए, अरे वो भी तो करेंगे हम, वो भी तो इस्लाम को फॉलो कर रहे हैं ना, यानी आप जो आप बाहर हो इस्लाम और वो बोले एक बात वो भी निकल के आते हैं कि पाकिस्तान 1966 से फॉलो कर रहे हैं वो गलत, उसी तो ऑडियंस ना है वो गलत, अगर तो ये मोरक्को टूनिशिया ईरान 2004 या 6 से फॉलो कर रहे हैं तो वो अरे वाह हमारे लिए नहीं है, तो वो इसके आइडियल आइडियल की बात नहीं है मैडम, आइडियल की बात नहीं आइडियल की बात नहीं है, ये जो प्रथा चलती है मैं प्रथा की बात कर रही हूँ, मैं आइडियलिज्म की बात नहीं कर रही हूँ, अगर आप ही के कुरान में चले ना आप ही बताइए, अगर डिबेट करना तो आप ही बताइए, तलाक के सुने होता है तलाक के विदा होता है, आप लोग तलाक के विदा पे करते हो और ये लोग बहने मांग रहे के तलाक के सुना करो, उसमें क्या गलती की उन्होंने, आप लोग वोट नहीं करते, हाँ तो बोलो बोलो तलाक के विदा का मतलब बता दो अपने दर्शकों को कि जो SMS वाला या टेलीफोन वाला उसको तलाक के विदा कहते हैं, तो आप ऐसे बोलो कि हम इस तरह ट्रिपल तलाक को नहीं बोलो, इस तरह ट्रिपल तलाक का नहीं सपोर्ट करते, बोलो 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 विदा इसीलिए कहा गया कि जो गलत है जो अपने आप, हाँ तो बोलो ना जो इजाद की गई, तो ये बहने ऐसे नहीं मांग रही कि डिवोर्स को निकाल दो, बहने ऐसे नहीं बोल रही है, बहने सिर्फ ऐसे बोल रही है तलाक पर बैन लगना चाहिए, बस ये तलाक के विदा पर
अंदर ना चाहिए पर बिदा ठीक है, वो बिदा तो बिदा का मतलब ही गलत गलत तरीका जो इस्लाम में डाल दिया जाए उसको बिदत कहते हैं। तलाक की बिदत अपने आप से मरवा दे इजाद कर दी शुरू जो कुछ आ रहा है तो बिदत और तो किसी ने कुछ मांगा ही नहीं है ना। अगर नहीं आज को आज आप मेरे को बोलना चाहिए मुस्लिम पर बेटी बचाओ की उस पर भी मैडम डायरेक्ट मत करो ना मैडम बेटी बचाओ की बात मैं पूछ रहा हूँ जहाँ पर तलाक का रास्ता नहीं है वहाँ महिलाएं पीड़ित है, जहाँ पर तलाक का रास्ता नहीं है वहाँ पीड़ित है कि वो छुटकारा हासिल नहीं कर सकती, वो मुश्किल में फंसी हुई है। ये तो तलाक जो है वो औरत को एक जालिम मर्द से छुटकारा हासिल करने का बेहतरीन तरीका है। अगर ये तलाक का तरीका इस्लाम ने बहुत अच्छा बताया मर्द को उनको चीज करेंगे पढ़ाएंगे बताएंगे वो करेंगे तो किया नहीं है जहालत हर जगह है भाई यहाँ को आप जो टीज करना चाहते हो एक बिल्कुल हम उसको उत्तर प्रदेश का इलेक्शन का रिजल्ट आ गया जी 325 सीट पर भारतीय जनता पार्टी है। इलेक्शन के ठीक थोड़े दिन के पहले भारतीय जनता पार्टी ने एक ऐसी न्यूज आई थी कि ट्रिपल तलाक के जो ये पूरा मुद्दा है उसमें कुछ चेंजेस होंगे और रिजल्ट के बाद एक सर्वे एजेंसी ने ऐसा निकाला कि मुस्लिम महिला ने काफी वोट दिए बिकॉज ऑफ दैट पॉइंट। देखिए वो सही है गलत है कहीं से कोई प्रूफ नहीं है हमारे पास कि मुस्लिम महिलाओं ने वोट दिए कि नाम सर्वे में ऐसा भी बताया हुआ है लोगों ने भी ऐसी बातें है कि कहीं ना कहीं मुस्लिम लेडीज की फ्रीडम को कंट्रोल ऐसे किया जा रहा है फ्रीडम नहीं देते आपको काम देखिए आप ऐसा बना के लाकर पेश करते तो उसको मुस्लिम महिला उसमें क्या मामला किस कंट्री में ये ऑडियंस आया है वो नहीं मानते सर्वे नहीं मानते वो सिर्फ यही मानते हैं कि वो जो हो सकता है कि वहाँ के लोग पूरा कानून इस्लामी है वहाँ का इंसान इस्लामी हो सकता है उनके लिए वो सूट करता हमको नहीं सूट करता। हम तो जब धर्म की बात करें तो सुप्रीम में निकल धर्म की बात इसको कहता मेरे गुजरात में सगवड़ और धर्म देखिए आप समझने की जरूरत है इसको समझने की जरूरत है किसी भी कंट्री को हम क्यों मानेंगे आपने गलत वर्ड यूज किया मैडम उनको सूट नहीं करता सूट नहीं करता करता होगा कि आप पूरे धर्म को खा गए हो और अपने सगवड़िया के मुताबिक काम कर रहे हो। हमारा देखिए हमारे सामने हमारे आइडियल हमारे अल्लाह का कानून है कुरान है और मैडम जो सुन्नत है जो उनका तरीका है कहीं पर उस अल्लाह को हम भी देखिए अगर कोई दिल से कहता है कि मुझे तीन बार देनी है और मैं नहीं रखना चाहता और उसने दे दिया जो स्कूल ऑफ थॉट्स है हमारे पास चार उसमें जिन लोगों ने माना है इसको तीन को और जिन लोगों ने नहीं भी माना जो जिस मसलक पर अपना वो रखता फेथ उसका फैसला उसी के मुताबिक हो। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दे दिया जी मुस्लिम समाज उसको मानेगा सुप्रीम कोर्ट ने क्या फैसला दिया अगर मे बी इन फ्यूचर अगर उन्होंने फैसला ले लिया कोर्ट अगर हमारे इस्लाम के शरीयत उस पर अटैक करेगी तो जाहिर सी बात है कि हमारे लिए तो इस्लाम का कानून सर्वोपरि है। कोर्ट की हम जरूर वो करते हैं उसका अदब करते हैं उसका एहतराम करते हैं उसके फैसलों पर हमें उस पर रहना चाहिए लेकिन अगर वो हमारे इसमें आता है धर्म के अंदर और पर्सनल लॉज जो हमें कहा गया आर्टिकल 24 में कि हर एक को अपने मुताबिक धर्म के जो उसके बुनियादी हुकूक है उस पर मुल्क की पूरी आजादी दी गई हिंदुस्तान में तो फिर अगर कोर्ट उसके अंदर मुदाखलत करेगा तो जाहिर सी बात है कि हम उसको अपने कॉन्स्टिट्यूशन में जो सेक्शन 25 है बराबर की एवरी एवरी पर्सन है राइट टू प्रैक्टिस इज रिलीजन तो कोर्ट भी अपने हक में रहना चाहिए। अरे बाबा एक मिनट एक मिनट वही ये लोग ने मुस्लिम बोर्ड ने अभी फैमिली वो उसने यही रखा है अग्री देखिए एवरी पर्सन इज राइट टू प्रैक्टिस इज रिलीजन बट नॉट द सगोड़िया रिलीजन लेट अस रीड द रिलीजन और रिलीजन में तलाक सुना के बारे में बहुत क्लियर है कि उसमें भी वापिस अगर आपको तो मैं तो थोड़ा होमवर्क करके आई हूँ फयाज होना वज्र होना वजरी होना फिर आर्बिट्रेशन फिर काउंसलिंग और फिर जाके डिवोर्स की बात होती है ये पूरा एक वो है उसके बदले आप जो तलाक बिदा जो आपने भी अग्री कर दिया खाली अभी झगड़ा वो पॉइंट का है कि आप सिर्फ SMS या फोन या तीन बार वो गुस्से में आता है पीला बीला आएगा और अरे भाई इनको आप कह रहे हैं कि मुस्लिम महिलाएं वो तो पूरी इस्लाम को है ही नहीं आपको वो तो पूरी बात इस्लाम को है ही नहीं जानी भी स्टोरियां आती अभी हाल फिलहाल थोड़े दिन पहले राजस्थान की स्टोरी थी वो मुस्लिम महिला सामने से आई थी और बोले मेरे को फोन पे तलाक दे दिया मेरा क्या होगा मेरे बच्चे सामने लगे प्लान भी सामने आई थी वो बंदी
नेशनल मीडिया ने चलाया था उसको। देखिए कोई भी व्यक्ति हो सकता है, गलत काम करी गलतियां कहीं भी हो सकती हैं, गलतियां कहीं भी हो सकती हैं, क्या दूसरे समाज में नहीं है, दूसरी जगह भी ये हो रहा है, तलाक हो रहे हैं और ज्यादा हो रहे हैं हमारे यहाँ तो 1% से। वो कहाँ मना कर रहे हैं, वो तलाक लेना गलत बात नहीं है, समझो तुम तलाक देट इज को अगर कोई बंदे से आप पार्टनर से हैरान हो परेशान हो तो आप तलाक ले सकते, तलाक का जो प्रोसेस है वो प्रोसेस वो रीत है वो देट इज नॉट गुड। देखिए वो ठीक है, उसमें प्रॉब्लम है, लेकिन उस आप उस बात को समझिए, उसकी नजाकत को कि तीन तीन का अख्तियार दिया गया एक मर्द को, ठीक है तीन बार का वो प्रोसेस है उससे गुजरना, और वो सारे नहीं करते ऐसा नहीं है, अच्छे तरीके से भी दे रहे हैं ऐसी भी मिसाल हमारे पास बता सकती हूँ। अरे हमारे पास भी एग्जाम्पल है मेरी बहन, मैं बता सकती हूँ कि जिन्होंने प्रोसेस हमारे नाम लेके बता सकते हैं, आप खाइए ठीक है, ऐसे भी देते हैं लोग जो तरीके के मुताबिक, और बहुत से समझदार हैं जो चलाते भी हैं कि भाई नहीं जब तक गाड़ी चल रही चलने दो, और ना समझ शराबी कबाबी उल्टे सीधे लोगों का क्या भरोसा कि जो किसी धुन में आके जो भी कर डाले, तो ऐसे लोगों की तो इस्लाह होनी चाहिए, हर समाज में है हर जगह है। लेकिन मैं कहना ये चाह रही हूँ कि अगर तीन का अख्तियार है और वो तीनों का इस्तेमाल करता है तो उसको स्कूल ऑफ थॉट्स ने शरीयत ने कानून ने सही माना है, वो हो जाती है अगर उसका नियत इरादा है, और अगर कोई जुनून में पागलपन में कुछ कर रहा है तो वो फिर हमने माना नहीं उसको सही, जाहिर सी बात है। और तिलाक विदा ये है कि गलत तरीके का इस्तेमाल कर रहे हैं, उसकी इस्लाह होनी चाहिए और उसमें हम कोशिश कर रहे हैं, अभी हम पूरा पर्सनल लॉ पर हम पूरा अभियान चलाने जा रहे हैं, हम लोगों को अवेयर करने जा रहे हैं कि गलत तरीके को बंद करो, हम भी उससे परेशान, ऐसा नहीं है मैं मेरी बहन हम भी उनसे दर्द से पीड़ित हैं, पहले से करना चाहिए कोई वो नहीं है, गलत तरीके की इस्लाह होनी चाहिए। लेकिन एक बात बहुत ही अदब के साथ मैं कहना चाहूंगी कि जो अल्लाह का कानून है जो कुरान में लिखा और जो प्रोसेस है उससे अवेयरनेस लाने की जरूरत है, मगर उसमें कोई बदलाव और कोई उसमें छेड़छाड़ करे और उसको मुद्दा बनाए और उसको इतने बड़े बड़े इश्यू बनाए और हमारे इस्लाम को हमारे कानून के इतनी धज्जियां उड़ाई जाए, ये हमें बिल्कुल बर्दाश्त नहीं है, और इससे तो हम बिल्कुल एग्री नहीं है, और हम आपके हम सब धर्म को हम गलत कर सकते हैं, मगर मैं अल्लाह को भी नमन करती हूं, बिल्कुल नहीं हो सकता, सुनो मेरी बात, मैं अल्लाह को लोग गलत इस्तेमाल कर सकते हैं, वही वही कोशिश की जा रही है, इसके लिए उस तब्दील ये नहीं कि अब नया वो ले आया जाए और उसको बदलाओ दूसरे कंट्रीज में जो भी किया, अगर दूसरी 21 कंट्रीज है, पाकिस्तान तो प्योर मुस्लिम कंट्री है, वो तो कोई कंट्री होगा, वो सारे हमारे लिए बिल्कुल पाकिस्तान है, बिल्कुल नहीं, हम बिल्कुल नहीं मानते मोरक्को को ईरान नहीं, कोई आइडियल नहीं है, बिल्कुल हमारे हमारे अल्लाह हमारे हालात हमारा देश हमारे अलग अलग मतलब कि उनका अल्लाह अलग हो गया, एट योर कन्वीनियंस उनका अल्लाह भी अलग हो जाता है, आपको नहीं मालूम है स्कूल ऑफ थॉट्स अलग अलग है, कहीं शाफी मानने वाले कहीं हम जो हमारे चार वो तो सुन्नी शिया सुन्नी चार स्कूल ऑफ थॉट है, हनफी मसलक मालिकिया शाफिया हम्बलिया, उधर उस कंट्रीज में जहां दूसरे कंट्रीज में कहीं कहीं सब हम्बली है, हमारे यहाँ शाफी भी है मसला, हमारे यहाँ सब मिला उजुला है, हमारे यहाँ मसला ये कि वो एक मान ले रहा है और एक नहीं मान ले रहा, तो इसमें कंफ्यूजन इसलिए हम एक पे ला नहीं सकते, हम एक पे ला नहीं सकते, आस्था का सवाल है, लोगों के अकीदे का सवाल है, अगर कोई हम्फी मान रहा है कोई मालिकिया को कोई शाफिया को तो उसके मुताबिक हम एक कानून अगर बना देंगे मसला खड़ा हो जाएगा, ये मामला बाकी चार को हम भी यही बहन को पता होगा, ये तो बहन है लेडीज प्रॉब्लम अगेन लेडीज वाला प्रॉब्लम कि भाई ने तो बी के दारू कबाबी शराबी ने तो तीन बार तलाक बोल दिया, अब दूसरे दिन सुबह पता चला कि गलती कर ली, अब रूल क्या है ये भी आपको समझा दूं, जो बहुत खराब है हमारी बहनों के लिए कि अब वो बेचारी बहन को तो तलाक हो गया तो अकॉर्डिंग टू रूल अब वो वापिस उसको किसी और से शादी करनी पड़े कंज्यूमेट करना पड़े यानी जो भी रिलेशन बांधना पड़े और फिर उसको तलाक दे के वापिस इसके पास आना पड़े तो ही वो वापिस इससे शादी कर सकती है, वो जो तरीका है क्या ये क्या क्या देखिए इट इज नॉट गुड इवन, देखिए हम बता हलाला बहुत सख्त उस पर हदीस आई है कि हलाला करवाने वाला और करने वाला दोनों को सख्त गुना है, ये एक प्रोसेस ऐसा बोलने के लिए बाकी कुछ होता नहीं है, कराना बिल्कुल गलत है और जो करवा रहा है वो भी गलत कर रहा है, जो कर रहा है वो भी, ये बताया जो गया हमारे हलाला का जो तरीका है कि अपने आप को तलाक दे दे तलाक हो जाए और अब उसकी कहीं शादी हो जाए और इत्तेफाक से उस शौहर से तलाक हो या उसकी डेथ हो जाए तो फिर ये उस शौहर के लिए फिर से अजनबी हो जाती है और ये निकाह इसका हो सकता है अगर वो चाहे कभी भविष्य में ऐसा बन जाए बनाओ, इसको बनाना नहीं है प्रोसेस है कि तुम कर लो और दो रात के बाद तुम ये कबाबी की मैंने गलत है, ये तरीका जो लोग करवा रहे हैं वो भी गलत कर रहे हैं और तो इसको वही ना बिल्कुल गलत इस तरह से तो नुकसान हो रहा है ना, वो भी उसमें इसलाह होनी चाहिए, मैं तो बोल रहा हूँ सोने से 10 का भी नुकसान हो रहा है तो नुकसान हो रहा है, कोई प्लांट भी नहीं होगा इतना लंबा चौड़ा ये नहीं हो रहा है कि बाकायदा इसमें फैक्ट्रियां खुली और काम हो रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं, जो नाजायज ताल्लुकात हैं जो बिना उसके शादियां कर रहे हैं जो एक के साथ 10 10 औरतों के साथ ताल्लुक
कायम कर रहे हैं, जो उसको कानूनी हक में उस पर भी तो रोना रोना चाहिए, वो भी जलाइए, वो जो औरत देवदासी बनाई जा रही है, जो परेशान की जा रही तमाम मसाइल है उस पर क्यों नहीं आंसू, हम तो सबके लिए रोते हैं, सबके लिए तो इसीलिए एक ही मसला नहीं भाई हलाना यही नहीं होगा तो गलत इसलिए कल उठ के कोई बोलेगा कि हमारे धर्म में तो बहनों को लेडीज को मारा जाता है, लेकिन ये किसी ने सुना नहीं डोमेस्टिक वायलेंस का 2005 का लॉ लाए कि भाई डोमेस्टिक वायलेंस इज एक्ट और उसके अगेंस्ट जाओगे तो आपको सजा होगी और बहुत सारों को सजा हुई भी है, इसलिए अभी मैं बहनों रिलेटेड बात कर रही हूँ, आप उसको रिलीजन के साथ ढाल के उसको एकदम इमोशनल वो मत बना दो, सिंपथी बनाया जा रहा है ना, हम थोड़ी बना रहे हैं, आप खुद देखिए कि ट्रिपल तलाक का मुद्दे कब से आवाज उठाई जा रही है, जैसे लगा मैडम देखिए यही एक इशू और कुछ ये इशू ने बहुत सारे इशू है, सारी महिलाएं पीड़ित थी तारीख कुछ भी नहीं आता आपके कहने से पीड़ित हिंदुस्तान में उछालने पीड़ित है वो बाहर भी नहीं आ सकते मैडम, अरे तो सभी जगह ये मसाइल है हर बहुत सारे हैं, हाँ तो ठीक है स्टार्ट हो रहा है, आपने भी बोला कि आपसे अवेयरनेस का प्रोग्राम स्टार्ट किया था, अभी से ही ये स्टार्ट हो रहा है, मस्जिद में बहनों को जाने की अलाउड नहीं थी और भाइयों को जाने देते तो इनइक्वालिटी पे आ गया ना कि इनइक्वालिटी नहीं चलेगी, अगर भाई जाएंगे तो बहन हमारे मस्जिद में अलाउड है, नहीं नहीं शुरू से जाना मैं आपको एग्जाम्पल दे रही हूँ, एग्जाम्पल दे रही हूँ, तब तो आपने नहीं बोला कि क्यों ऐसा हुआ, अरे भाई जो जो कोर्ट ने देखा कि इनइक्वालिटी हो रही है, सिमिलरली इसमें कोर्ट देख रही है कि इनइक्वालिटी हो रही है, भाइयों को खाली यूनिलैटरल यानी खाली सिर्फ मर्दों को है वो है कि वो तीन बार तलाक देके छुट्टी ले सकते हैं डिवोर्स ले सकते हैं, तो वो यूनिलैटरल में नहीं चलता है ना, लैटरल को बहनों को भी दे दो हक कि चलो तुम भी तीन बार तलाक बोल के पीछा छोड़ो, दैट इज वेरी गुड पॉइंट, सिर्फ तलाक लेने की कोशिश कर सुप्रीम कोर्ट को बोलते हैं कि ये कर दो, शरीयत ने उसको अधिकार दिया है कि वो खुला ले सकती है, अगर वो नहीं रहना चाहे तो वो कह सकती है कि हमारे यहाँ जो हमारे यहाँ शरिया वो बनाए हुए हैं, हमारे यहाँ शरिया और तमाम कानून उसके तो जो पर्सनल सब कुछ है, लेकिन हो क्या रहा है वो भी एक बड़ी चीज है, खुला ले सकती है और ले रही है, ये प्रॉब्लम हमारे ही बात है, औरत खुला ले सकती है, मर्द के तलाक देने का ये सारे रास्ते हमारे यहाँ है, और औरत ले सकती है, खुला ही है ले सकती है, शॉर्टकट वाला चक्कर नहीं है, उसको पूरा प्रोसेस करना पड़ता है, वही झगड़ा हाँ, खुला ले सकती है, अगर मर्द की बात किया तो शॉर्टकट और लेडी ऐसा है कि अगर मर्द ने तलाक बोल दिया तो तलाक हो गया, वो बेचारी औरत अगर मांगेगी तो अगर वो मर्द नहीं इच्छेगा उसको हैरान करने को चाहेगा तो नहीं देता है, झगड़ा वहाँ भी हो रहा है मैडम, नहीं नहीं इसीलिए झगड़ा है कि देखिए कहीं कहीं ये मेरे बोलने से इनके बोलने से कोई फर्क नहीं पड़ता है, बहने सुन रही है और मेरे तो कहा ना चार बहन तो मैं हैंडल करूँ, जो आपकी बिरादरी की है उनको तलाक चाहिए उसका हस्बैंड देने रहा है उसको हैरान करने के लिए, बोलो चलो ले सकती है इनको तलाक लेने का पूरा अधिकार उसको है, अरे खुला ले सकती है, हैरान हो रही है, अधिकार क्या है, हैरान हो रही है, तीन साल से हैरान हो रही है, इसीलिए कोर्ट कचहरी के चक्कर में तो टाइम लगता है, इसलिए हमने जो इमारत शरिया बनाई है हमने जो कोर्ट का तीन तलाक नहीं नहीं जो ऐसी कोर्टें बनी हुई है हमारी फैमिली कोर्ट बनी हुई है और काउंसलिंग सेंटर्स है वहाँ पर, अगर फैमिली कोर्ट सच में एक्टिव होती और सच में न्याय देती तो मुद्दा उठता ही नहीं मिलता कर रही है, हम लोग तो ज्यादा बहुत सारे केसेस ऐसे देखते हैं, मैं इन्हीं की मदद लूंगी, हमारे पास जो तीन बहने हैं जिनको तलाक नहीं मिल रहा है वो इन्हीं के साथ में सेटल करवा रही है, अभी ये शो खत्म हो रहा है, देखिए हर जगह महिला ही महिला पीड़ित है जरूर, पीड़ित क्या तलाक है नहीं तलाक देना चाहती पीड़ित है ना, करना ही नहीं अपने को 1% भी नहीं चाहिए, देखिए आप इसकी जड़ में जाएंगे तो समस्या कुछ और नजर आएगी, कहीं कहीं मर्द भी पीड़ित है महिलाएं भी उसके साथ मर्द कर रही है, ऐसा नहीं है महिलाएं भी हमारे पास ऐसे अरे आते मैडम बिना वजह के लिए तमाम हो रहे हैं, बहुत सारे मेरी तलाक है उसके हम लोग भी कैसे आप अगर तीन देखें क्या करें, दुनिया में मसाइल इतने बढ़ गए हालात समय नहीं मर रहा, जो आप बने अटका मांगोगे रुझान बेन आपने अपने पर फातिमा में अटकाऊंग समय नहीं मर्याद है, तो आ तो आज सब्जेक्ट आपकी चर्चा फरी मड़ी से एक नवा सब्जेक्ट सारे यहाँ सूरज आपसे नमस्कार।